हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? आप ठीक है? ये जी, ये है मेरे बैग। मैं आपको दिखा भी देता हूँ केज के अंदर काट के। एक फिंच है, कॉकटेल है और ये है हमारे ऑस्ट्रेलियन जी। आप चेक कर सकते हैं, लगी हुई है। हाँ जी, और सुनाए दोस्तों। आज मैं खुद एक गोश्त की यखनी बनाने लगा हूँ। अभी ये खोलने के लिए रखा है गोश्त। हाँ जी, चाय बन रही है जी। चाय चाय। मिलते हैं बाद में। अल्लाह हाफ़िज़।